वेलकम टू अभिषेक सार्क। दोस्तों, ट्रिक की वीडियो का यह पार्ट सेकंड है। और कल मैंने ट्रिक की मैथ से रिलेटेड एक क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस किया था और शेयर भी किया था। तो यह पार्ट सेकंड है और इससे रिलेटेड मैं 60 ऐसे ट्रिक की क्वेश्चन मैथमेटिक्स का डालूंगा जो आपको एग्जामिनेशन में रेगुलर पूछे जाते हैं। ठीक है ना? तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। और यदि पसंद आए वीडियो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है ना? चलिए, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध दूध से भरे किसी बर्तन से 20% दूध निकालकर उतनी ही मात्रा में पानी मिला दें। यह प्रक्रिया 3 बार की जाए तो बर्तन में शुद्ध दूध की मात्रा कितनी रह जाएगी। दोस्तों देखिए, इस टाइप के में ना 2 तरह के क्वेश्चन आते हैं। एक तो यहाँ पर गौर कीजिएगा, यहाँ पर लिखा गया है प्रक्रिया 3 बार की जाएगी, और किसी किसी क्वेश्चन में लिखा जाएगा 3 बार और की जाएगी। बस और के अंतर के कारण आपका क्या होता है, आंसर कभी कभार चेंज हो जाता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरह से बनेगा, उसके बाद हम वो भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए, अगर हम जहाँ तक बात करें प्रतिशत की, तो प्रतिशत की जो वैल्यू होती है यहाँ पर 20% निकाला गया है, लेकिन प्रतिशत की अगर वैल्यू की बात करें तो कितना होता है, 100% होता है प्रतिशत की वैल्यू। ठीक है ना? चूँकि 100 में से 20% निकाल लिया गया तो बचा कितना, 80%। 100 में से 20% निकालने के बाद कितना बचा, 80%। ये 80% 100 का शेष है। अब चूँकि यह प्रक्रिया 3 बार की गई थी तो इसको हम लोग 3 बार मल्टीप्लिकेट कर लेते हैं। ठीक है ना? कितना बार, 3 टाइम्स इसको मल्टीप्लिकेट कर लेते हैं। अब देखिए, अब चूंकि हमको यहाँ पर आंसर भी प्रतिशत में ही दिया हुआ रहता है ऑप्शन में, तो प्रतिशत में यहाँ पर पूछा गया कि बर्तन में शुद्ध दूध की मात्रा कितनी रह जाएगी, तो प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए हमको 100 से गुना करना पड़ेगा। अब देखिए, ये 100 से ये 100 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। अब अगर हम बात करते हैं, ये 0 से ये 0 कैंसिल, ये 0 से ये 0 कैंसिल, फिर बचा ये 0 से ये 0 कैंसिल। अब आपका बचा सिर्फ 8 इंटू 8 इंटू 8, यानी कि 8 को यदि 3 बार गुना करते हैं तो देखिए 8 8 64। ठीक है ना? 64 गुने 8, और नीचे कितना बच रहा है, सिर्फ और सिर्फ 10 बच रहा है, तो बट्टा 10। अब अगर हम इसको गुना करते हैं तो 8 चौक 32 और 8 छक 48 और 3 51 होता है। कितना, 51 बट्टा 10। और जब 512 में 10 से भाग लगाएंगे तो आपका रिमेनिंग बचता है 51.2%, और यही आपका करेक्ट आंसर होता है। ठीक है ना दोस्तों? अब देखिए, इसका आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले लें, ताकि बाद के समय में अगर आप लोग देख लें तो बेनिफिशियरी हो आप लोगों के लिए। चलिए, मैंने शुरू में बताया था कि यहाँ पर एक क्वेश्चन रहता है कि 3 बार और दोहराई जाए। ठीक है ना? तो 3 बार और दोहराई जाए से इस तरह का कुछ क्वेश्चन रहता है। चलिए देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है कि शुद्ध दूध से भरे किसी बर्तन में 20% दूध निकाल कर उतनी ही मात्रा में पानी मिला दे, और यह प्रक्रिया 3 बार। और देखिए यहाँ पर और, ये और जो रहता है ना, वह आपका आंसर गलत कर सकता है। तो इस चीज़ पर आप लोग ध्यान जरूर दीजिएगा। पिछले वाले क्वेश्चन में और नहीं था, सिर्फ 3 बार दोहराया गया था, लेकिन यहाँ पर 3 बार और दोहराया गया। इसका मतलब है कि तो पहले तो एक बार निकाला ही गया था, उसके बाद 3 बार और, यानी कि टोटल कितने टाइम्स हो गए, 4 टाइम्स हो गए टोटल। ठीक है ना? तो 3 बार और की जाए तो बर्तन में शुद्ध दूध की मात्रा कितनी हो जाएगी। ठीक है ना? तो देखिए, इसका हम लोग अगर कैलकुलेशन करेंगे तो 20% दूध निकाला कितने में से, 100 में से, तो प्रतिशत का वैल्यू 100 में से 20% निकाला तो बचा 80। ठीक है ना? और यह प्रक्रिया कितनी बार, 3 बार और दोहराई गई, तो 80 बट्टा 100 गुने 80 बट्टा 100 गुने 80 बट्टा 100 गुने प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए 100। ठीक है ना? तो ये 100 से ये 100 कैंसिल आउट हो गया। अब देखिए ऊपर में 1 2 3 4 जीरो से ये आपका 4 जीरो कैंसिल आउट। अब बचा कितना, 88 64 गुने 88 64, बचा कितना, रिमेनिंग 100। ठीक है ना? और जब आप 64 और 64 को गुना कीजिएगा तो आपका आ जाएगा कितना, 4096 के करीब आएगा। ठीक है ना? और जब हम इसको 100 से डिवाइड करेंगे तो आपका डिवाइड करने के बाद कितना आ जाएगा, 40.96 इसका करेक्ट हो जाएगा। कितना, 40.96 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है ना? इतना आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रखिएगा, इसमें याद रखने वाली बात क्या है कि यहाँ पर आपका 3 बार और, ये और वाली चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। और इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों के एग्जामिनेशन में या सेट वगैरह बनाते होंगे तो उसमें आप लोगों को मिलता होगा। ठीक है ना दोस्तों?
तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और यह वीडियो आप लोगों का ट्रिकी मैथ से रिलेटेड जितने भी वीडियो होंगे वह आपको ट्रिकी 60 नामक प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो आप लोग ट्रिकी 60 नामक प्लेलिस्ट में ज़रूर विजिट करें ताकि आप लोगों को जितने भी मैथमेटिक्स से क्वेश्चन मिले वो आप लोग उसको सॉल्व कर पाओ। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।